अच्छा, फ्रिज लेते हुए ना आवाम का ट्रेंड चेंज हो चुका है। अब लोग ना लॉन्ग फ्रीज़र वाले मॉडल ज़्यादा पसंद करते हैं। अब ये जो आप फ्रिज देख रहे हैं ये पेल का लॉन्ग फ्रीज़र वाला मॉडल है। इसके फ्रीज़र की स्पेस काफ़ी बेहतर है। लोग चाहते हैं कि हम अलग से डीप फ्रीज़र परचेज़ ना करें, बल्कि फ्रिज ही ऐसा ले लें जिसके अंदर आपका फ्रीज़र का भी काम हो जाए। तो ये वाला मॉडल जो आप देख रहे हैं इसके अंदर फ्रीज़र कैपेसिटी बहुत अच्छी है। इसके बराबर में पेल का एक और मॉडल है, ये भी इंतहाई खूबसूरत है। ये भी फ्रीज़र कैपेसिटी बेहतर के साथ है। तो अगर आप ढूंढ रहे हैं एक ऐसा रेफ्रिजरेटर जो कि सोलर, जनरेटर, यूपीएस तीनों पे बासानी चले, तो ले आएँ घर में पेल का रेफ्रिजरेटर जो कि 10 साल की वारंटी के साथ आता है। और एम हनीफ ट्रेडर्स आप जानते हैं किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। यहाँ पे हर चीज़ जेन्युइन और सेल में मिलती है। तो डिस्क्रिप्शन पे दिए गए नंबर पे कॉल कीजिए और अपने पसंदीदा रेफ्रिजरेटर को ऑर्डर कीजिए।